आज हम बनाएंगे टेस्टी सा वेजिटेबल सूप। अगर आपको भी इस ठंडी में हो रहा है बार बार सर्दी जुकाम और बुखार, तो उसे दूर करने के लिए हम बनाएंगे ये टेस्टी सा वेजिटेबल सूप। इस ठंडी में सब्जियां भी हरी हरी आती हैं और हमें सर्दी जुकाम भी ज़्यादा होता है। तो जब हमें सर्दी जुकाम होता है तो हम सोचते हैं कुछ तीखा चटपटा और सूप जैसा पीने को मिल जाए। तो इसीलिए आज हम बनाएंगे वेजिटेबल सूप। तो यहाँ पर आपके पास जितनी भी सब्जियाँ हो आप ले सकते हैं। मैंने लिया है यहाँ पर गोभी, टमाटर, गाजर, हरी प्याज, शिमला मिर्च, अदरक, प्याज और कुछ मेरे पास है ये वो जो मूली की डंडी होती है वो। तो अब हम सबसे पहले अपनी सारी सब्जियों को काट लेंगे। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले काटा है लहसुन। हमें लहसुन को बिल्कुल बारीक बारीक काट कर तैयार कर लेना है और इसी तरीके से हम अपनी सारी सब्जियां भी काट कर तैयार कर लेंगे। तो सबसे पहले हमने लहसुन काटा था। अब हम यहाँ पर अपने गोभी भी काट लेंगे। हमें गोभी को भी बिल्कुल बारीक काट कर तैयार करना है। अगर आपसे इस तरीके से बारीक सब्जियां नहीं कटती हैं तो आपको चॉपर भी ले सकते हैं या मिक्सी जार में आप पल्स मोड पर मतलब चलाएं और बंद करें, चलाएं बंद करें। इस तरीके से आप इन सब्जियों को दरदरा सा पीस भी सकते हैं, जिससे हमारी सब्जियां बिल्कुल बारीक कटेंगी। लेकिन मैंने इन सब्जियों को ऐसे हाथ से ही काट लिया है, क्योंकि मुझे इन सब्जियों का बिल्कुल टेक्सचर चाहिए, बिल्कुल इन्हें बारीक नहीं करना है। जितना भी मुझसे हो सकेगा उतना मैं अपने हाथों से ही इस तरीके से चाकू की सहायता से इसे बिल्कुल बारीक बारीक काट लूँगी। तो यहाँ पर देखिए हमने गोभी भी काट ली है, शिमला मिर्च भी काट ली है। अब हम काटेंगे अपनी गाजर। तो गाजर भी हम बिल्कुल इसी तरीके से बारीक काट कर तैयार कर लेंगे और अपनी हम सारी सब्जियां काट कर तैयार कर लेंगे। सर्दियों में सब्जियां मार्केट में काफ़ी अच्छी आती हैं और जब हम वेजिटेबल सूप बनाते हैं तो उसमें रंग बिरंगी सब्जियां भी अच्छी लगती हैं और सब्जियों का स्वाद भी अच्छा लगता है। तो ये देखिए हमने गाजर काट ली है। अब हम अपनी हरी प्याज भी काट लेंगे। तो आप वेजिटेबल सूप बनाने के लिए आपके पास अगर पत्ता गोभी हो या फिर आपके पास मतलब जो भी सब्जियां हो आप उन्हें डाल सकते हैं। ब्रोकली भी डाल सकते हैं, मशरूम भी डाल सकते हैं। ले, लेकिन मेरे पास मशरूम थे और मैं डालना भूल गई, तो आप मशरूम भी डाल सकते हैं। तो देखिए हमारी यहाँ पर सब्जियां कट चुकी हैं। ये देखिए ये मेरे पास है मूली की जो डंडी थी थोड़ी सी, ये मेरे पास थी, मैंने वो भी डाल दी है। क्योंकि वेजिटेबल सूप का मतलब है आप इसमें कोई भी हरी सब्जियां डाल सकते हैं। और अगर आपके पास धनिए की डंडी हो तो आप उन्हें भी डाल दें। तो देखिए हमारी सारी सब्जियां कटकर तैयार हो गई हैं। अब हम प्याज, अदरक, हरी मिर्च इन्हें सबको भी काट कर तैयार कर लेंगे। तो आज हम ये सूप बनाएंगे बिल्कुल हेल्दी तरीके से। काफ़ी लोग सूप में कॉर्नफ्लोर डालते हैं, लेकिन आज हम ना तो कॉर्नफ्लोर डालेंगे और ना ही मैदा डालेंगे। आज हम इसे बिल्कुल हेल्दी वे में बनाएंगे। हम इसमें भी ऐसी चीज़ डालेंगे जो हेल्दी भी होगी और खाने में काफ़ी टेस्टी भी होगी। तो देखिए प्याज भी कट चुका है हमारा और अब हम अपनी अदरक को भी बिल्कुल बारीक काट कर तैयार कर लेंगे।
जब तक हमारी ये सारी सब्जियां कट रही हैं, तब तक प्लीज़ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास थोड़ी मटर भी थी और ये टमाटर भी है, हरी मिर्च भी है। तो इन सभी को भी हम काट कर तैयार कर देंगे। और जब हमारी सारी सब्जियां कट कर तैयार हो जाएंगी, तब हम अपना वेजिटेबल सूप बनाने की तैयारी करेंगे। और वेजिटेबल सूप किस किस को पसंद है, ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे घर में तो मेरा तो बेटा है 4 साल का, वो भी इसे प्यार से खा ले मतलब पी लेता है। उसे भी ये काफ़ी पसंद आया था। तो चलिए अब हम सूप बनाने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कढ़ाई में डाल दिया है थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। आप चाहें तो बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और अगर आपके पास बटर ना हो तो आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने रिफाइंड ऑयल डाल दिया था, और जब हमारा रिफाइंड ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। और जब हमारा जीरा अच्छे से छटक जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे अपना बारीक कटा हुआ लहसुन। इसे चलाएंगे 2 मिनट के लिए, और फिर हम इसमें डाल देंगे अदरक। इसे भी चला देंगे 2 मिनट के लिए। अब जो हमने बारीक काट कर प्याज रखी थी उसे भी डाल देंगे, और बस 2 मिनट के लिए इसे हम अच्छे से भून लेंगे। बस हमें इसे 2 ही मिनट तक भूनना है, इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने अपने बारीक टमाटर और हरी मिर्च तीखे के लिए डाली थी, काटी थी, उसे भी हम डाल देंगे। अगर आपको तीखा नहीं पसंद हो तो आप हरी मिर्च ना डालें। तो देखिए हमने यहाँ पर जो अपनी सब्जियां काट कर रखी थी, गोभी, शिमला मिर्च, गाजर और जो हमारी हरी प्याज थी उसे भी हमने डाल दिया है, और यहाँ पर हमने हरी मटर भी डाल दी है। बस इन सब्जियों को डालने के बाद हमें इन्हें अच्छी तरीके से 2-3 मिनट तक भूनते रहना है। ये देखिए हम अपनी सब्जियों को 2-3 मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। डालकर 2 मिनट के लिए फिर से हम इसे भूनेंगे, और अब हम इसमें डाल देंगे अपनी कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे अपनी आवश्यकता के अनुसार पानी। आपको मतलब जैसा भी पसंद हो। अगर आपको ज़्यादा सूप मतलब पानी वाला चाहिए तो आप ज़्यादा पानी डाल दें, वरना मैंने यहाँ पर 2 लोटा पानी डाल दिया है। बस अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके और 10 मिनट तक बॉईल होने देंगे। तो देखिए 10 मिनट हो चुके हैं और हमारा सूप अच्छे से बॉईल भी हो चुका है। अब हम इसे हेल्दी बनाने के लिए, यहाँ पर मैंने कहा था ना आपसे कि ना तो हम यहाँ पर कॉर्नफ्लोर डालेंगे और ना ही हम यहाँ पर मैदा डालेंगे। और देखिए यहाँ पर मैंने सब्जियों को चेक करके देखा तो सब्जियाँ हमारी अच्छे से गल चुकी थी। तो इसमें हम क्या डालने वाले हैं, इसमें हम डालेंगे ओट्स का पाउडर। अगर आपके पास ओट्स का पाउडर ना हो तो अगर आपके पास ओट्स हो तो आप 1 चम्मच वो भी डाल सकते हैं।
उससे भी इसका स्वाद अच्छा आएगा। अगर आप हेल्दी तरीके से बनाना चाहते हैं और अगर आप मार्केट और रेस्टोरेंट जैसा बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर मैदा या कॉर्नफ्लोर की सैलरी बनाकर डाल सकते हैं। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे बिल्कुल 1 चम्मच जैसा डार्क सोया सॉस। इससे भी सूप में काफ़ी अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने अपना डार्क सोया सॉस भी डाल दिया है। अब बस इसे हम मिक्स करके और इसे हम 10 मिनट तक पकाएंगे। बस 10 मिनट बाद हमारा टेस्टी सा गर्मा गर्म सूप बनकर तैयार हो जाएगा। अब हम इसे 10 मिनट के लिए फिर से ढक देंगे। ये देखिए 10 मिनट बाद हमारा सूप बनकर अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक बार चलाकर देखेंगे। ये देखिए एकदम गाढ़ा हो चुका है। और अब हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। अगर आपके पास हरे धनिए की डंडी हो तो आप उन्हें भी डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने हरे धनिए की पत्ती ही डाल दी है। तो देखिए ये हमारा हेल्दी सा टेस्टी सा वेजिटेबल सूप बनकर तैयार है और बिल्कुल हेल्दी वे में। हमने ना ही तो इसमें कॉर्नफ्लोर डाला है और ना ही इसमें हमने किसी मैदे और कलर का उपयोग किया है। तो देखिए हमारा टेस्टी सा सूप बनकर तैयार है। अब हम इसे किसी बाउल में निकाल लेंगे और हम अपना गर्मा गर्म वेजिटेबल सूप इंजॉय करेंगे। ये देखिए बस आपको थोड़ा सा इसका टेक्सचर अलग लग सकता है, बाकी इसके टेस्ट में कोई भी मतलब अलग नहीं लगेगा। बिल्कुल जैसा आप रेस्टोरेंट में पीते हैं बिल्कुल वैसा ही लगेगा। रेस्टोरेंट में वो लोग कलर और मैदा डालते हैं इसलिए वो लगता है। अगर आपको मेरी ये वेजिटेबल सूप की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और कमेंट करके भी ज़रूर बताएं कि ये टेस्टी सी वेजिटेबल सूप की रेसिपी कैसी लगी। तो इस ठंड में जब भी आपको हो सर्दी जुखाम तो ये वेजिटेबल सूप बनाकर ज़रूर ट्राई करें। तो मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।